तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, इसके बाद इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। आज लेने जा रही हूँ यहाँ पे कैलेंडर। कैसे दिया भैया कैलेंडर? 25 रुपया। वाह फ्रेंड लोग कितना अच्छा लग रहा है। वाह आम। वाह काका फ्रेंड लोग। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रूट ना फेस मास्क। अच्छा हुआ दीदी ने केला नहीं खरीदा। सिस्टर इज इन डेंजर। सिस्टर इज डेंजर। When someone discharged before full treatment.